तो आइए सुनते हैं आवाज। एकता लाइट एंड साउंड, पावर ऑफ सागर दिघी साउंड टेस्टिंग। हाँ सरदार, अरे सरदार बहुत भयानक बजाता है। उसके बेस और वाइब्रेशन से जमीन से उड़ता है गर्दा और इंसानों का फट जाता है कान का पर्दा। एकता लाइट एंड साउंड, पावर ऑफ सागर दिघी साउंड टेस्टिंग।